जिंदगी के हर मोड़ पर हम तेरा साथ देंगे, तू चाहे या ना चाहे। तुम हमसे चाहे कितना भी दूर रहो, मगर दिल में हमेशा पास रहोगी मेरे। छोटी छोटी बातों पर आपसे लड़ा करते हैं जो, हकीकत में वही आपसे सबसे ज्यादा प्यार करते हैं, जो तुम्हारी रूह तक छू जाए। हमें कुछ ऐसी मोहब्बत करनी है आपसे, खामोश बैठकर, तन्हा रहकर, रो और याद कर, उसको तूने इश्क किया है, गुनाह छोटा नहीं है तेरा। हमें कुछ ऐसी है तुमसे मोहब्बत जैसे कृष्ण को राधा से थी। ये आंखें मिली है सिर्फ तुझे दीदार करने के लिए। अब कैसे समझाएं आपको कि कितना प्यार करते हैं हम तुमसे। हम तो इतने बेबस हैं कि जब घर वालों ने पूछा कोई पसंद है क्या, और हम उस समय तेरे नाम लेने की जगह चुप थे। मैं रोना चाहता हूं, खूब रोना चाहता हूं, मैं फिर उसके बाद गहरी नींद में सोना चाहता हूं। सच्चे दोस्तों की एक ही निशानी होती है, वो मिलने के लिए वक्त और मतलब नहीं ढूंढते। धूप बिस्तर तक चली गई, फिर भी तकिए पर नमी बाकी है। छुपा लेते पर शायद आंखों के आगे मजबूर हो गए। छुपकर करना था इश्क, कहां मशहूर हो गए। मैं आवाज भी ना दूं और तुम चले आओ, काश कभी ऐसा भी हो। वो हिचकियां एक अजीब सुकून दे जाती हैं जो तेरे नाम लेने से रुक जाती हैं। सोचता हूं कभी कि तुझे याद ना करूं, फिर सोचता हूं कि एक तो फर्क रहने दूं हम दोनों में। ये कैसी ख्वाहिश है कि मिटती नहीं, जी भर कर तुझे देख लिया, नजर फिर भी हटती ही नहीं। बेकसूर कोई नहीं है इस जमाने में, बस किसी किसी के गुनाह पता नहीं चलते। काश की कलम में कोई ऐसा जादू हो जाए, यहां हम लिखें उनके लिए और उनके दिल में खटखट हो जाए। आरजू नहीं है कि तुम मुझे चाहोगे, बस विश्वास है कि भूल भी नहीं पाओगे। सुनो ना, मुझे कोई वादा नहीं चाहिए, याद आ जाऊं तो बस मुस्कुरा देना। वही नजर में है लेकिन नजर नहीं आता, समझ रहा हूं समझ में मगर समझ नहीं आता। दब के मर जाओगे जवाबों में, पूछना मत कि जिंदगी क्या है। तुम्हारा जिक्र मेरी दास्तां बन बैठा, तू एक जर्रा था लेकिन आसमां बन बैठा। वो जिसने मुझे नजर भर के नहीं देखा, वो शख्स मेरे फसाने की जान बन बैठा। क्या ख्याल से उलझता हुआ मेरा एहसास, मेरी गजल के सफर का बयां बन बैठा। जब किसी को नजरअंदाज करने की आदत हो जाए तो उससे दूर रहना ही अच्छा होगा। नहीं रहा जाता तेरे बिना, इसलिए तुझसे बात करते हैं, वरना हमें भी कोई शौक नहीं है तुम्हें यूं सताने का। अब तेरे जिक्र पर हम बात बदल देते हैं, अब इतना बदल चुके हैं हम। हवाएं अगर मौसम का रुख बदल सकती हैं, तो दुआएं भी मुसीबत के पल बदल सकती हैं। हम किसी को चाह तो सकते हैं, पर जरूरी नहीं हर बार बयां करने का मौका भी मिले। रिश्ते कभी कुदरती मौत नहीं मरते, इंसान खुद इनका कत्ल कर देता है। कभी नफरत से, कभी नाराजगी से, कभी गलतफहमी से, सिर्फ रिश्ते खराब ही हुए हैं। मैं विधाता होकर भी विधि के विधान को नहीं टाल सका। मेरी चाह राधा थी और चाहती मुझको मीरा थी, पर मैं रुक्मणी का हो गया। जिंदगी में अक्सर हम अपने
प्यार के आगे हार जाते हैं। हम जिनसे प्यार करते हैं वो किसी और के साथ बिजी हैं। मेरे लिए मोहब्बत के बस इतने मायने हैं कि तुम खुश रहो तो मैं भी खुश हूं। आसान नहीं होता जिसे चाहो उसे अंत तक संभाल कर भी रखना। करीब इतने रहो कि रिश्तों में प्यार बना रहे, दूर इतना रहो कि आने का इंतजार बना रहे। किसी को पा लेना ही मोहब्बत नहीं है दोस्त, उसकी खुशी में खुश रहना भी मोहब्बत है। मोहब्बत अपनी जगह है और आत्मसम्मान अपनी जगह है। क्या आप मानते हो ये? कमेंट करके बताना। इसलिए छुपा रखा है तेरा नाम मैंने सबसे, अगर नहीं निभा पाए इश्क तो मेरे दोस्तों में तू बदनाम ना हो। आप हमसे बहुत दूर हो ये तो हम जानते हैं, पर आपसे ज्यादा करीब हमारे कोई नहीं है, ये बात हमेशा याद रखना। तुझे हम खुद से भी ज्यादा चाहते हैं। तुम्हारा याद आना भी कमाल होता है, कभी आकर तो देखो हमारा हाल क्या होता है। ये जिंदगी है साहब, कभी खुशी मिलती है कभी गम मिलते हैं। खोकर पता चलती है कीमत किसी की, पास अगर कोई हो तो एहसास कहां होता है। ये इश्क मोहब्बत की रिवायत है, आपको समझ नहीं आएगी साहब। सुनो ना, कुछ रिश्तों के नाम नहीं होते, बस जज्बात उन्हें घेरे रहते हैं। जीवन में हमेशा एक दूसरे को समझने का प्रयत्न करिए, परखने का नहीं। तब भी क्या मेरे इश्क का एहसास नहीं हुआ तुझे, जब इतने करीब आकर छुआ नहीं तुझे। किस्मत के मारे थे वो दोनों, इतना चाहते हुए भी एक ना हो सके। दिल खूबसूरत होना चाहिए साहब, चेहरे से क्या करना है। मुझे पता है तुम अब मुझे मैसेज नहीं करोगे, पर तुम्हें ऑनलाइन देखकर यही फील होता है कि तुम बस अभी मैसेज करोगे। हमसे कहा ही नहीं जाएगा अलविदा तुमसे, हमने तो बस किसी दिन एकदम छोड़ जाना है। यूं तो बहुत सख्त दिल है मेरा, पर कमबख्त चाय पर पिघल जाता है। मुझे ले लो उस जहां में जहां मिलकर बिछड़ने का रिवाज ना हो। महफिल में उनका जिक्र हुआ और फिर हम खामोश हो गए। सुनो ना, तुम्हारे साथ की रोशनी काफी है मेरी दुनिया को जगमगाने के लिए।